देखना चाहिए ना कि वहाँ एलपीजी कितना सस्ता है और यहाँ पेट्रोल कितना महंगा। बारा साड़ी ओढ़ने बिछाने के दाल चावल पूरा चला सर। एनआयटी के अंडर में आता है. एक थेंब पाणी नाही येत. नुकसान झालेली पराठी आहे. मी कुण्या प्रकारे जगावं हाच माझा मोठा प्रश्न आहे. देश का जो मेन प्रॉब्लम है ये कास्ट, प्राइवेट में भी रिजर्वेशन होना चाहिए आहे इसके लिए हमें को सड़क पर आना पड़े. प्रशासन इसके ऊपर कोई ख्याल देते नहीं है. आवाज आपकी. नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आवाज़ आपकी इस कार्यक्रम में। यहाँ पर हम हमेशा काफ़ी सारे जगह पर जाते हैं और वहाँ के लोगों की समस्याएं देखते हैं। आज भी ऐसे ही उल्लासनगर के बी प्रभाग में हम लोग आए हैं। यहाँ पर काफ़ी सारे लोग हैं, वो दिखाए ताकि ये जो नगर है अम्बेडकर नगर नाम से जाना जाता है। यहाँ पर काफ़ी सारे महिलाएँ हैं, साथ ही साथ कई पुरुष भी यहाँ पर है और उनके दिमाग में अभी काफ़ी सारे सवाल है। वो जो जहाँ पर रहते हैं वहाँ पर काफ़ी समस्याएँ हैं और आज इसी समस्याओं पर हम लोग इनके साथ बात करने वाले हैं। तो आइए जानते हैं। हमारे साथ यहाँ पर एक काकी है। काकी, बताइए कि यहाँ पर आपको क्या क्या समस्याएं हैं? इधर संडास का प्रॉब्लम बहुत है और गटर नाली का क्या दिक्कतें आती है इसके वजह से आपको? दिक्कत कचरा है, बहुत मच्छर होता है, आदमी लोग बीमार होता है। संडास गिर जाएगा तो कोई मर जाएगा, उसमें दब जाएगा। संडास बनाना मांगता है। बच्चे यहाँ पर आसपास खेलते हैं तो उसकी वजह से क्या क्या दिक्कतें आती है? ते येतात ते कुठे पडून जाता. हो, ते हे फुटले आहेत ना टाक्या. हो, आणि आम्ही जवळ राहतो म्हणून आम्हाला वास पण येतो आणि पाणी पण तिथून निघत राहतं. संडास गिर जाएगा तो आदमी लोग दब जाएगा, बूढ़े आता है, बच्चे लोग आता है, तो संडास बनाना चाहिए, नाली बनाना चाहिए। मच्छर होता है, बच्चा लोग बीमार गिरता है। बस हम लोग उनको यही चाहिए, रोड बनाना मांगता है। संडास लय खराब झाले, पडासारखे संडास झाले. ते नाला बनवले, त्या नाल्यावर ते पाठ ठेवेल नाहीत, ते पुरं पडून जातात, म्हातारे माणसं पडून जातात. ते पाण्याचं बी आम्हाला एक टायमाचं पाणी येतं, ते पण टायमाला पाणी येत नाही. आणि संडास एकदम बेकार झाले, कोणी साफसफाई करत नाही. हां, आणि इथं बी हे शेण पडलं बाई, तिथं पण एवढे मच्छर लय, ते कचरा बी उचलायला. 2-3 टायमाला पडल्या, म्हातारे पडले, पोरं पडले, लय नुकसान झाले ना. आम्हाला फक्त हे पुरं ग्राउंड आहे ना कचऱ्याचं, तेच फक्त साफसुथरं पाहिजे. ते ग्राउंडमुळे डेंग्यू मलेरिया सगळे होतात आणि तेवढे ते येतात. ते फक्त ते समस्या आहे नालीची. आणि पहिला 2 टाईम पाणी यायचं, आता फक्त एकच टाईम येते. पाण्याचाही प्रॉब्लेम आहे आम्हाला. आणि जास्त कोण हे घाण आहे इथं आणि टॉयलेट, बस हे दोघांची जास्त आम्हाला जरूरत आहे. आणि नाही का रोडवर नाही का मोठे मोठे पाईपलाईन आहेत, ते फुटतात, ते त्याच्यावर कोणच लक्ष देत नाही. आणि लाखो लिटर पाणी ना खूप वाया जातं इथं, त्याच्यावर बी लक्ष नाही. पाणी सकाळी एक टाईमच सोडतात, ते पण स्वच्छ नसतं, त्याच्यात किडे मोकडे येत असतात. आणि ते आम्हाला पाणी थोडंसं स्वच्छ, म्हणजे कसं लहान लहान मुलांना टायफॉइड वगैरे होत असतं, ते पाणी आम्हाला स्वच्छ पाठवायला पाहिजे. बस एवढंच आम्हाला पाहिजे. आणि रोड पटापट व्हायला पाहिजे. त्यामुळं ॲक्सिडेंट वगैरे खूप वाढायला लागलेत आमच्या इथं, खूप लोकांचे ॲक्सिडेंट व्हायला लागलेत. त्यामुळे ते सगळं व्यवस्थित व्हायला पाहिजे लवकर. बस इथं संडासं बिंडोसं बिलकुल नाही आहे. आणि ते आमच्या घरापासून ना इतकं ट्रॉफिक होतं ना, तर रस्ता तर नीट बनवतच नाही. तर कोण इलेक्शन आहे तर ते येतात, फक्त वोट घेऊन जातात, पण तरी परत तोंड काही दाखवत नाही आम्हाला. परत कोण इथं बनवणारे आहेच नाही आहे. इथं बनवणारे फक्त म्हणतात की बाबा आम्ही हे करणारे ते करणारे, काही बनवत तर नाही आहे. फक्त तिथं सगळं पाईप तुटलेत आणि सगळं रस्ता म्हणजे इतकं घाण झाले ना, सगळं गाड्या बिड्या जातात, तर पुरं गाड्या असं घसरून खाली पडायला लागल्यात. आमच्या पोरांना खेळायला जागा नाही आहे ना, बसायला जागा नाही आहे तिथं बाहेर. आणि फक्त बाथरूम नाही, काय नाही, आम्हाला खूप प्रॉब्लेम चालले आमचं. आणि पाणी पण येतं तर ना व्यवस्थित पाणी पण येत नाही, एकच घंटा पण व्यवस्थित पण येत नाही आहे. बाहेर तर पाणी इतकं पाईप फुटलेत ना, सगळ्यांकडे पाईप फुटलं, पण घरात जास्त व्यवस्थित पाणी येत नाही आम्हाला. तर एवढं जास्त सुरेख करा, एवढं करा तर व्यवस्थित करा. आणि आम्हाला टॉयलेटचा सगळ्यांचा बंदोबस्त करून टाका बस. तर व्यवस्थित नाही आहे, स्वच्छ नाही. आणि स्वच्छ आहे तर इतकं घाण करतात ना, तिथं जायला लहान पोरांना आम्ही घेऊन जायचं म्हटलं तर आम्हाला खूप वैताग येतं तिथं जायचं. मच्छर खूप, आणि आजूबाजूला इतकं गुटके बिटके खाऊन कसं थुकलेलं असतात ना, तिथे आम्हाला खूप प्रॉब्लेम येतं की पोरांना घेऊन जायचं कसं काय. त्या आजारी असलेल्या पोरांना घेऊन जास्त आजारी होऊन जातात ते पोरं. आम्हाला एवढंच प्रॉब्लेम आहे की तेव्हा एवढं सुरक्षा करून द्या आम्हाला. यहाँ पर और भी काफ़ी लोग हैं, तो आइए इनसे बात करते हैं कि ये सारी प्रॉब्लम से आपने कभी कोई जगह पे कंप्लेंट की थी या क्या क्या हुआ था? मैडम, एक्चुअली तो बात ये है कि अम्बेडकर नगर ये एरिया का नाम है. ये एरिया में इतने सारे लोग रहते हैं, तो मिनिमम यहाँ पे सबसे बड़ा प्रॉब्लम है टॉयलेट.
टॉयलेट का ये प्रॉब्लम है कि यहाँ पे वो टॉयलेट में इससे पहले भी 2-3 हादसे हो गए। जो बुजुर्ग है वो चल नहीं पाते, एक्चुअली वो बैठ गए तो जो ढापा रहता है वो अंदर चला गया है। दो एक बुजुर्ग मरते मरते बच गए। उसके बाद यहाँ पे वाटर सप्लाई का बहुत बड़ा प्रॉब्लम, पानी का। पानी जो है वो एकदम थर्ड क्वालिटी का पानी यहाँ पे भेजा जाता है। अदर तुम एरिया में देखो तो एकदम क्वालिटी का पानी आता है, लेकिन इधर पानी वैसा नहीं चाहिए। मतलब इधर हम लोग इंसान हैं, हम जानवर नहीं हैं, ठीक है। हम लोग आवाज़ नहीं उठाएंगे तो ये लोग ध्यान नहीं देंगे। जब आवाज़ उठाएंगे तभी ये लोग इनको पता चलेगा कि अब ये लोग सोए थे, अभी जाग गए। और दूसरी बात ऐसी है, यहाँ पे गटर क्लीनिंग नहीं होता है। जो VIP एरिया उधर फोगिंग होता है, इधर फोगिंग भी नहीं होता है। मतलब जो एक्चुअली जो नैसर्गिक प्रक्रिया है वो किया जाना चाहिए, वो इधर एक भी नहीं होता है। फिर हम लोग क्या करें, जीना चाहिए मरना चाहिए। ये लोग वोटिंग के टाइम आता है, वोटिंग ले लेता है, फिर बाद में मुंह फेर लेता है, कौन है क्या है हम नहीं जानते। फिर इसका मीनिंग क्या होता है? आप जो है आवाज़ इंडिया, आप लोग के माध्यम से हम लोग का कुछ हो सकता है, इसलिए हम लोग आपके सामने पोल खोल रहे हैं अभी इनकी। तो कब तक सहेंगे? कुछ तो लिमिट होता है कोई बात का। यहाँ पे रोड नहीं होता है, रोड पे पाइपलाइन फूटता है, वहाँ पे पानी वेस्टेज जाता है, लेकिन वो लोग हमको पानी नहीं दे पाता है। और बहुत एकदम पीला क्वालिटी का पानी आता है, उससे हम लोग डेंगू मलेरिया कुछ भी हो सकता है। फिर इसके ऊपर कुछ आवाज़ उठाना चाहिए ना। बस अभी वो प्रशासन को आप ही कुछ सिखा सकते हो, यही आपसे गुंजाइश है। हम आपसे जानना चाहते हैं कि कॉलेज ऑफिस में जाने वाले लोगों को क्या क्या दिक्कतें होती है? बहुत होती है। जैसे अभी भाई लोग ने बोला गोबर के लिए, वो उससे मच्छर वच्छर बहुत होता है। मेरे को खाली परमिशन चाहिए, कंपाउंड मार दो, कोई भाई लोग को तकलीफ़ नहीं हो, बस यही मैं बोलता हूँ। और नाली जितना बार मैंने इधर दिखाया है कि नाली बनाओ, तो मैं बोला कि वो नाली बनाओ, बोले कि हमारे इसमें नहीं है। बोला ठीक है, फिर हम लोग खुद ही साफ़ करते। फिर तो हम लोग अपना कंपाउंड मारने के लिए मेरे को परमिशन चाहिए, कोई भाई को तकलीफ़ नहीं हो। और नाली पे ढक्कन लगता नहीं बराबर, उधर बार बार ये तोड़ देते हैं लोग। इधर जो है ना लाइट जो इतना जाता है ना, 3-3 4-4 घंटे लाइट जाता है मैडम, तो इधर जल्दी आता नहीं है। और इतने बच्चे लोगों को तो इतनी तकलीफ होती है ना, सुबह जल्दी उठना पड़ता है, तो उसको नींद भी पूरा नहीं होते बच्चे लोगों को। जो काम करते हैं वो आदमी लोग, उनका भी पूरा नहीं होता है। तो इतना कर्नाटक ऐसा हो गया ना, उधर भी इतना सुरक्षित है, इतना गंदा एरिया हो गया है ये, कि इधर कोई भी इतना ये नहीं है कि बाबा थोड़ा सा है कि बोलने के लिए। तो मुंबई का एरिया है, ऐसा लग रहा है कि इतना बहुत गाँव में कैसे लोग रहते हैं ना, वैसा लोग इधर हो गया है। इधर बच्चों को क्या क्या परेशानियाँ होती है, आइए जानते हैं आपसे। बच्चों को डेंगू होता है, मलेरिया होता है, उसके बाद बीमार गिरते हैं, हॉस्पिटल में लेने जाने के लिए पैसा नहीं होता है, नगर सेवक कोई आके देखता नहीं है। उसके बाद टॉयलेट बाजू में ख़राब है, वो आके देखते नहीं है। 4.5 साल हो रहे, कभी अभी तक आए नहीं है। आने के बाद भी बोलते तो हम लोग देखते बनाएंगे, बनाने के बाद भी बोलते नहीं बनाएंगे, ऐसा वैसा ऐसा बोलते। उसके बाद 10-10 रुपया निकालो, उसके बाद भी बोलते तो 10 रुपया क्यों निकाला, क्यों सफाई रखा, ऐसे बोलते। तो हम पब्लिक ही करेंगे क्या? नगर सेवक का काम नहीं है, नगर सेवक ने करना मांगता है ना। नगर सेवक अभी तक आके देखा नहीं है, कैसी गली है, कैसा हुआ है, ऐसा कभी देखा नहीं आके। तो उसके बाद बाजू में एक गंदा है, वो सफाई नहीं हुई, तबेला है बाजू में, कंप्लेंट लेके जाने के बाद भी आके देखते नहीं। लोगों के घर में पानी भरता है, वो भी देखते नहीं। कब तक ऐसा रहेंगे? ऐसी काफ़ी सारी समस्या हम जाने के साथ ही साथ हम नगर सेवक से भी बात करेंगे, लेकिन फिलहाल वक्त हो चुका है यहीं पर एक छोटे से ब्रेक है। आवाज आपकी। ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का आवाज़ आपकी इस शो में। आज हम हैं उल्लासनगर में और यहाँ के समाज सेवक से भी बात करते हैं कि सर बताइए, आपने अभी काफ़ी सारे लोगों के जो प्रॉब्लम है आपने देखे हैं, इसके लिए आपने क्या क्या अभी तक काम किए हैं? मराठी में कहावत है, सारं गाव मामाचं आणि एक नाही कामाचं। 2-2 नगरसेवक है इस वार्ड को, लेकिन 4.5 साल हुए ये संडास यहाँ पे टूटा हुआ है। लोग डर डर के वहाँ पे सवेरे नैसर्गिक विधि करते हैं। वो संडास अगर गिर गया तो इसके लिए जिम्मेदार कौन है? और 4.5 साल में एक बार भी कोई नगर सेवक वाके जाके देखा नहीं। वहाँ से संडास में से गंदे गंदे सफ़ेद कीड़े आते जो लोगों के घर तो लग जा रहे हैं। तो इतनी नरक भरी जिंदगी आके लोग जी रहे हैं, लेकिन नगर सेवक आराम से सो रहे। नगर सेवक लोगों का दर्द नहीं पता। तुकाराम महाराजांनी क्या कहा? तुकाराम महाराज ने कहा कि जावे त्यांच्या वंशा तेव्हा कळेल त्यांचं दुख। इधर के लोग जो संडास में जाते हैं, सवेरे नरक भरी जिंदगी जो झेलते हैं, तो मैं विनंती करूँगी कि नगर सेवक की फैमिली आके इधर संडास करे।
तब उनको पता चलेगा कि लोगों को कितनी तकलीफ हो रही है। नगर सेवक तो बंगले में रहते हैं, फ्लैट में रहते हैं, उनके एसी है उनके घर में, लेकिन यहाँ झोपड़पट्टी को तुम जो वादे किए थे कि हम आपके संडास बनाएंगे, रोड बनाएंगे, कुछ भी नहीं बनाया। या पानी की किल्लत है, या नाली निकाली नहीं जाती है, और 4.5 साल यहाँ पे कोई आया नहीं है। तो ये सबसे बड़ा धोखाधड़ी यहाँ के नगर सेवकों ने किया है लोगों के साथ में। जो रोड बन रहा है वहाँ पे ड्रेनेज नहीं बना है, तो ये अभी बरसात में पानी आएगा तो लोगों के घर में आएगा डायरेक्ट। रोड पे ड्रेनेज नहीं बना है, रोड धीमी गति से बन रहा है, दोनों बाजू में फुटपाथ नहीं है, और पानी की किल्लत इतनी हो कि ये साल इतनी बारिश होने के बाद भी अमीरों के एरिया में पानी छोड़ा जाता है। 3 नंबर ओटी में जो एरिया है, ये 3 नंबर टेकड़ी का जो एरिया है म्यूनसिपाल्टी के ऊपर, उधर 2-2 घंटा 3-3 घंटा पानी आता है। जो अमीरों की बस्ती में 4-4 घंटा पानी आता है, लेकिन गरीब जो झोपड़पट्टी में रहते हैं वहाँ पे पानी नहीं आता है। और नगर सेवक इसके लिए कभी फ़ोन घुमाते नहीं, लेकिन अभी आएंगे वो लोग। अभी सबको दादा मामा काका कहने को नगर सेवक लोग आएंगे, क्योंकि उनको वोट चाहिए, और फिर से 5 साल वो लोग यहाँ पे नहीं आएंगे। तो ये साल ये पब्लिक फंसने वाली नहीं है, क्योंकि एक बार फंस गई। जो चुनावी वादे उन्होंने किया था, यहाँ पे संडास का सोई नहीं है, पानी की सोई नहीं है, नाली निकाली नहीं जाती है, और सारे धोखे यहाँ के नगर सेवकों ने किए हैं। तो मैं आपके चैनल के माध्यम से ये विनती करता हूँ कि यहाँ के लोगों को न्याय दिलाने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा पैमाने पर इस न्यूज़ को केंद्र सरकार तक भी जाने दीजिए, राज्य सरकार तक भी जाने, ताकि यहाँ के लोगों को न्याय मिले। आपको पूछना चाहते हैं कि ये जो समस्या है ये अपने नगर सेवक तक कभी लेके गए हो? हम बहुत बार यहाँ के लोगों को भी नगर सेवक के पास लेके गए, फिर भी जो समस्या जैसी थी वैसी ही है। उन्होंने हम लोग करते महानगर पालिका में अभी फंड नहीं है, हम महानगर पालिका में जब फंड आएगा तब हम काम करेंगे। अभी 4.5 साल हो गए उनके पीछे हम लोग लगे। अभी जैसे जैसे इलेक्शन नज़दीक आ रहा है उन्होंने थोड़ा छोटा काम करना चालू किया है, लेकिन अभी भी जो समस्या है, जैसे शौचालय की इन्होंने हमारे महिला बहनों ने बताया कि बाबा शौचालय की जो समस्या है वो जैसी थी वैसी ही। ये यहाँ पर एक शौचालय है, उसी तरह पीछे बाजू भी एक शौचालय, उसकी भी वही कंडीशन है। मतलब लोग जा नहीं सकते वहाँ पर संडास करने के लिए, फिर भी लोगों को अपनी नैसर्गिक विधि को पूरा करने के लिए जाना ही पड़ता है, ऐसी सिचुएशन है। और पानी का तो किल्लत इतना है, अभी जब पानी बरसात नहीं हो रही थी तभी तो पानी की बहुत किल्लत थी, तभी जगह जगह पे पानी का टांकी बिठा है। लेकिन अभी जो पानी की किल्लत की ज़रूरत ही नहीं है, अभी इतना बारिश हो गया है फिर भी पानी की किल्लत हो रही है। लोगों को आधा घंटा पौना घंटा पानी मिलता है, उसके बाद में पानी नहीं मिलता, और पानी भी आता है तो पूरा ख़राब आता है, पूरा शुद्ध पानी नहीं आता है। लेकिन उधर दूसरी जगह पे देखो तो वहाँ पर बहुत अच्छी तरह से पानी, शुद्ध पानी, एकदम प्योर पानी मिलता है, लेकिन यहाँ पर पीला पानी आता है। ऐसी समस्या है। यहाँ पर रोड 1 साल हो गया रोड बन रहा है, लेकिन अभी तक उसको कंप्लीशन नहीं मिला है, अभी तक पूरा नहीं हुआ है। तो रोड का भी अभी तक काम अधूरा पड़ा हुआ है। और नगर सेवक बोलते फंड ही नहीं है। यहाँ के 2 नगर सेवक है, दोनों को चुन के दिया लोगों ने, उनके ऊपर विश्वास दिखाया, फिर भी वो अभी तक कुछ काम नहीं कर रहे। तो ऐसा नगर सेवक हमारी महिलाओं ने हमने गलती करके चुन के दिया। हम क्या सोच रहे थे, एक समाज सेवक है, उन्होंने यहाँ पर स्कूल निकाला, स्कूल बच्चों के लिए, हमारे गरीब बच्चों के लिए स्कूल निकाला, लेकिन नहीं, वो स्कूल नहीं, वो राजकारण का अड्डा बन गया है। तो ये हमारी समस्या है। तो हम आपसे गुजारिश करते हैं, जब इस बार इलेक्शन होगा तो उस स्कूल में भी इलेक्शन का पोलिंग बूथ नहीं लगना चाहिए, ये भी हमारी गुजारिश है आपसे। यहाँ पर लोगों ने नगर सेवक को चुन के तो दिया है, लेकिन नगर सेवक ने अपना काम ठीक से नहीं किया, इन लोगों का मानना है। आप क्या कहना चाहते हो? अभी नगर सेवक ये जो होता है वो समाज का सेवक होता है, उसने समाज का हर काम करना चाहिए, लेकिन एक भी काम ऐसा किया नहीं है जो पब्लिक को पसंद आ सके। उन्होंने ना नाली का काम किया, उन्होंने ना संडास का काम किया। वहाँ पर हमारे यहाँ MMRD का संडास है महिलाओं का, वहाँ पे 10-10 रुपया महिलाओं लोग निकालती है और सफाई करती है। यहाँ पे संडास है, यहाँ पे कितना खराब संडास हो गया है, वो कभी भी गिर सकता है, कोई भी मर सकता है, कोई भी महिला गरीब बेचारी मर सकती है, लेकिन किसी को परवाह नहीं है। समाज का कोई सोचता नहीं है, क्योंकि समाज ने ही उनको चुन के दिया है। उनका काम है कि समाज की तरफ ध्यान देना, लेकिन एक ने भी अभी तक समाज की तरफ ध्यान नहीं दिया है। उल्टा उनके तरुण लड़के लोग हैं, उनको उन्होंने दारू पिलाना सिखाया, मारामारी सिखाई, और लोगों को गुंडा बनाया, और गुंडा बना के आज कितने लोग देखो गोर गरीब बेचारे काम धंधे नहीं, उनको दारू पीते घूमते रोड के ऊपर। ये नगर सेवक का काम रहता है। मैं कहना चाहता हूँ कि इस बार इलेक्शन के टाइम पे इन लोगों को खड़ा ही नहीं करना है। ऐसे लोगों को जो अपने समाज का नहीं सुनते हैं, उन लोगों को खड़ा करके क्या फायदा।
और आप आपके दिल से अच्छे आदमी को चुन के दो, यही मेरी उनसे विनती है, बाकी कुछ नहीं। आप बताइए कि अभी आप हम लोगों ने सारी प्रॉब्लम सुनी है आपकी, अभी इन लोगों ने क्या करना चाहिए? आप नगर सेवक को क्या कहना चाहती हो? आम्हाला एवढा कचरा उचलून द्यावा नगरसेवकनी, कोणता बी नगरसेवक, आम्ही हे नाही करत, आम्हाला हा कचरा उचलून द्यावा बस. आणि आमच्या घरात शेणाचं पाणी घालतात ते पावसात, एवढं पाणी येतं पावसाचं तुम्हाला काय सांगू, आम्हाला अक्षरशः बसायला जागा नाही राहत. घरात किडे येतात आमच्या. हे तबिलावाला शेण फेकत नाही गाडी मागून, तो असं नालीनं वाहतो आणि आमच्या घरात येतो शेणाचा कचरा. आम्हाला तोच समस्या, आम्हाला बाकी इतर काय बोला. आमच्या दारापुढं मोठा नाला आहे, हां, त्या नाल्यावर ढापे नाही आहेत. हां, लहान लहान मुलं खेळतात. आमच्या गल्लीमध्ये मुलं इथून तिथून रोड आहे, मुलं जास्त खेळतात. हां, तर त्या डाप्यामध्ये मुलं पडून जातात आणि मग मेलं एखादी, काय झालं तर काय करायचं. हां, हे गाडे घोडेवाले गाड्या तर तंगाडतात. हां, त्याच्यानं ते डापे फुटून जातात, पुन्हा काही कोणी पाहायला येत नाही. हां, मग तेच आम्हाला समस्या आहे. आणि एक कचरा आहे ना, जो हे नालीचा कचरा आणि या उखाड्याचा कचरा हा भरून फेकून द्यायला पाहिजे आणि हा सफाई करायला पाहिजे. बाथरूमच्या पाईपमधून पाणी घरात जातं, पुरं पाणी थपथप राहतं घरामध्ये. मग काय करायचं आम्ही त्याच्यानं. साथ ही साथ बच्चों के लिए यहाँ पे लाइट का प्रॉब्लम है, बच्चों को पढ़ाई के लिए प्रॉब्लम होती है और भी काफ़ी सारे प्रॉब्लम हम जानते हैं. आम्हाला फक्त हेच प्रॉब्लेम आहे, हे उखडला उचलून द्यावा, तिथं स्वच्छता ठेवा आणि टॉयलेट बनवून द्यावा आमची. आणि पहिला 2 टाईम पाणी यायचं तसं पाणी यायला पाहिजे 2 टाईम. आता फक्त एकच टाईम पाणी येतं, ते पण अर्धा घंटा किंवा पावणा घंटा, ते पण पूर्ण येत नाही. त्याच्यामुळे बस एवढी समस्या आहे आमच्या. आणि खास करून हे जास्त इथं डेंग्यू मलेरिया जास्त होतात, आमची मुलं तिथं बसतात. तर तेच कचरा फक्त उचलायचा आहे, ते उचलायचं आहे आणि तिथं स्वच्छता आम्हाला पाहिजे. फक्त हेच आमची विनंती आहे सगळ्यांकडे, बस आम्हाला दुसरं काही नको. हमने जाना है कि यहाँ पर बाथरूम की समस्या है, साथ ही साथ तबेले की समस्या है, इनकी गटारें ओपन है. आइए जानते हैं कि आपसे आप क्या कहना चाहते हो नगर सेवक से कि इनके लोगों की जो प्रॉब्लम है किस तरह से इसका हल निकाला जाए. यहाँ की जो समस्या है हमारी महिलाओं की, शौचालय की और कचरे की, वो समस्या को दूर करे. यहाँ का जो रोड है वो रोड को अच्छी तरह से बनाए. मैं इस आवाज़ इंडिया चैनल से गुजारिश करता हूँ कि ये हमारी जो बातें हैं आप उन तक पहुँचाए. बस धन्यवाद. आज के लिए बस इतना ही. कल किसी और इलाके में मिलेंगे, तब तक के लिए मुझे और मेरी टीम को दीजिएगा इजाज़त. नमस्कार.